ये क्या? ओहो, यहाँ तो बेबी लोग कहीं लगता है अपने व्हीकल से घूमने जा रही है। ओहो, इसमें तो बहुत सारी बेबी है। क्या आप काउंट कर सकते हैं इसमें कितनी बेबी है? इसमें तो 6 बेबीज है। ओ वाह, पीछे बेबी का घर तो बहुत सुंदर सुंदर घर है। ओहो, इसमें तो एक बेबी तो घर पे ही बच गई। बेबी, क्या तुम्हें घूमने नहीं जाना है? नहीं, इसे तो घूमने नहीं जाना है। क्यों? चलो कोई बात नहीं। ओह, यहाँ तो बेबी का एक और घर है, इसमें की तो सभी बेबी घूमने जा रही है। ओके, इधर तो 6 बेबीज अपने व्हीकल पे बैठ चुकी है और ये लोग तो कहीं घूमने जा रही है। ओके। ओ, यहाँ तो बहुत अच्छा रोड भी है। ओके, इन्हें तो कोई दिक्कत नहीं होगा। ओ नहीं, यहाँ तो ओके, इधर तो बिल्डिंग बन रहा है। ओहो, आगे तो इधर रास्ता बहुत खराब होगा। ओ नो, ओ नो, ये क्या? ओ नो, इधर तो आगे रोड ही खत्म हो गया है। ओहो, यहाँ तो बेबी के व्हीकल का एक्सीडेंट हो गया है। ओ नो, इसमें तो कोई बेबीज भी नहीं है। ये देखिए, इधर तो बहुत सारा ब्लॉक्स है जिससे तो बिल्डिंग बन रहा था। ओ नो, क्या बेबी इस ब्लॉक्स के नीचे फंस चुकी है? ओ नो, ये तो एरिया अंडर कंस्ट्रक्शन था। ओ नो, यहाँ तो हमें जल्दी से ये सब ब्लॉक्स हटा के देखना पड़ेगा। ये देखिए, हमें तो थोड़ा थोड़ा दिख रहा है। ओ, ये तो लगता है बेबी ही है। ओ, यहाँ तो बेबी का आँख दिख रहा था। ओ नो, इसमें देखिए, इधर तो बेबी का सिर दिख रहा है। ओ नो, हमें तो जल्दी से जेसीबी की मदद चाहिए होगी यहाँ तो। ओके, जेसीबी का ओके, ये देखिए यहाँ जेसीबी आ चुका है। अब हम लोग यहाँ जेसीबी की मदद से जल्दी जल्दी से ब्लॉक्स को हटाएंगे। ओके, हमें तो यहाँ देखना पड़ेगा क्या यहाँ सब बेबीज है कि नहीं है। बेबी की जान को तो खतरा भी हो सकता है। ओ नो, जल्दी जल्दी से ब्लॉक्स को हटाते हैं। ओके, ये देखिए, हम लोग यहाँ ब्लॉक्स को हटा रहे हैं। यहाँ तो बड़ा बड़ा ब्लॉक्स भी है। ओ नो, ये तो छोटा वाला बेबी है। ओ, छोटा वाला बेबी तो यहाँ ये ब्लॉक के नीचे फंस चुका था। ओ नो, इसका तो यहाँ व्हीकल एक्सीडेंट हो गया है। सब बेबी इधर उधर लगता है गिर चुका है। ओ नो, इधर देखिए, इधर तो एक और बेबी है, छोटा वाला बेबी तो एक यहाँ भी था। ओ नो, ये भी तो ब्लॉक्स के नीचे दबा रह गया था। बेबी क्या? तो ओ नो, ये तो फिर से गिर गया। ओ नो, ये तो बार बार गिर जा रहा है। ओ नो, यहाँ तो हम ये देखिए, वो इधर तो बहुत सारा और ब्लॉक्स है। ओ नो, यहाँ तो एक छोटी वाली बेबी भी थी। ओहो, यहाँ तो एक बेबी है जिसका तो पिंक हेयर है। ओह बेबी, क्या तुम यहाँ ब्लॉक्स में फंस गई थी? तुम्हें चोट लगी है? ओ नो, बेबी को तो लगता है चोट भी लगी है। इसकी बाकी सिस्टर्स कहाँ है? ओह, एक सिस्टर तो यहाँ इसकी है। ओहो, इसका तो येलो बाल है। देखिए, ये तो बेबी की सिस्टर है। क्या तुम्हें भी चोट लगी है? ओह नो, ब्लॉक से तो इसे भी चोट लग चुकी है। हमें जल्दी से किसी डॉक्टर को बुलाना पड़ेगा। पहले हम लोग यहाँ जल्दी जल्दी सभी बेबी को रेस्क्यू कर लेते हैं। ओके, एक बेबी और यहाँ मिली है। क्या तुम्हें भी चोट लगी है? ओह नो, इसे भी चोट लगी है इधर तो। ओह, यहाँ तो 5 बेबीज हो चुकी है। इधर तो एक बेबी और हमें ढूंढना है। क्या एक बेबी और यहाँ है? हाँ, एक बेबी तो यही है। ये देखिए, ये वाली बेबी भी तो ब्लॉक्स के नीचे थी। ओह नो, ये तो ब्लॉक्स के नीचे बहुत दब चुकी थी। अब तो हमें जल्दी से डॉक्टर को बुलाना पड़ेगा। ओ नो, इसके पहले तो हमें ये इधर तो रोड ही खत्म है। यहाँ डॉक्टर कैसे आएगा? पीछे आपको एम्बुलेंस दिख रहा होगा पिंक कलर का, लेकिन वो इधर कैसे आएगा? थैंक यू जेसीबी, तुमने तो बेबीज की जान बचा ली। ओके, ये देखिए, पीछे एम्बुलेंस तो पिंक कलर का आपको दिख रहा है, लेकिन यहाँ तो रोड ही खराब है। ये कैसे आएगा? ओ नो, हमें तो यहाँ जल्दी जल्दी से इस वाले व्हीकल में फिर से बेबी को लोड करना पड़ेगा और यहाँ सभी बेबीज़ को लेके हमें ही हॉस्पिटल लेके जाना पड़ेगा। ओ नो, बेबी को तो बहुत चोट लगी है। ओके, यहाँ जल्दी जल्दी से बेबीज़ को उसके व्हीकल में बैठा देते हैं। ओके, यहाँ तो 4 बेबीज़ बैठ चुकी है। ओके, यहाँ तो सब बहुत जल्दी जल्दी से बैठ रही है। एक बेबी और बची हुई है। ओके, ये देखिए, इधर तो सभी बेबीज अपने व्हीकल में बैठ चुकी है। अब ये सब बेबीज को लेकर हम लोग बहुत जल्दी में डॉक्टर के पास जाएंगे। बेबी को चोट लगी है। ओ नो, ओ नो, ये क्या? ओ नो, यहाँ तो एक डायनासोर का अटैक हो चुका है। ओह, ये तो काफ़ी खूंखार डायनासोर है। ये तो बहुत ही बड़ा है। ये देखिए, इसकी दांत देखिए। ओ नो, इसकी दांत तो बहुत नुकीली है। लेकिन ये क्या कर रहा है? ये तो ब्लॉक्स में कुछ ढूंढ रहा है लगता है। ओह नो, ये किसे ढूंढ रहा है? ओह, ये तो और गुस्सा आ चुका है। ये तो बेबी, ओह नो, ये तो बेबी के ट्रक की तरफ जा रहा है। बेबी को ये खा जाएगा क्या? ओह नो, ये तो इसका ट्रक लगता है फिर से गिरा देगा। बेबी का ट्रक तो यार फिर से लगता है गिरने वाला है। ओह नो, ये देखिए, बेबी का ट्रक तो उल्टा हो चुका है। डायनासोर तो बहुत गुस्से में है,
लेकिन ये बार बार ब्लॉक्स में क्या इधर खोज रहा है। ओ नो, क्या ये कुछ ढूंढने आया है? इसे तो लगता है मिल नहीं रहा, इसलिए ये और गुस्सा जा रहा है। ओ नो, ये देखिए, ओ नो, ये तो बेबी का ट्रक फिर से गिरा दिया है। ओ नो, बेबी तो इधर फिर से बेबी को चोट लग जाएगा। ओ नो, अब तो हमें यार किसी सुपर हीरो की मदद चाहिए होगी। कोई सुपर हीरो यहाँ डायनासोर को रोक पाएगा, नहीं तो यहाँ बेबी की जान तो बहुत खतरे में आ चुकी है। सुपरमैन कहाँ हो तुम, हमारी मदद करो। ओह, ये जेसीबी क्या कर रहा है? ये तो इधर ब्लॉक्स में कुछ सर्च कर रहा है। इधर क्या है ऐसा ब्लॉक्स में? इस वाले ब्लॉक्स में ऐसा क्या है, ये तो हमें देखना पड़ेगा। ओके। ओह, इसमें तो 2 अंडा है। ओह ये, ओह नो, ये तो डायनासोर का अंडा है। ओह नो, यही अंडा खोजने तो डायनासोर इधर आया था। इस अंडे में तो डायनासोर के छोटे छोटे बच्चे भी हैं। ये देखिए, इधर तो 2 डायनासोर के अंडे हैं। ओह नो, यही अंडे तो डायनासोर खोजने आया था, इसलिए तो ये बहुत गुस्से में था। ओह नो, ओह देखिए, ये तो अब तो ये बहुत खुश हो गया है अपने अंडे को देख के। क्या तुम यही ढूंढ रहे थे? ओह नो, ये तो यही ढूंढ रहा था। ओहो, लेकिन इस गुस्से में तो इसने बेबीज को भी गिरा दिया है। ओके, ये देखिए, अब तो ये ट्रक को फिर से सीधा कर रहा है। ओहो, अब तो ये बेबीज को प्यार भी कर रहा है। ओह नो, ये तो अपना अंडा ही ढूंढने आया था। इसका अंडा इसे नहीं मिल रहा था, इसलिए ये बहुत गुस्सा हो गया था इधर तो। ओह नो, अब तो लेकिन यहाँ फिर से बेबीज, यहाँ तो सब गिर चुकी थी। ओके, फिर से बेबीज को हम लोग व्हीकल में बैठा लेते हैं। अब तो हम लोग सबसे पहले बेबी को उसके घर लेके जाएंगे, उसके बाद फिर हमें वहाँ उसके तो मेडिसिन देना होगा बेबीज को। ओह नो, ये डायनासोर तो अपना अंडा ढूंढने आया था। ओके, ये देखिए, यहाँ तो व्हीकल से बेबी अपने घर पहुँच चुकी है फिर से। ओके बेबी, अब तुम लोग अपने अपने पहले घर पे चले जाओ। ओके, ये छोटे वाले बेबी के घर कौन सा है? ओके, छोटे वाले बेबी का घर तो यहाँ है। ओहो, एक और छोटा वाला बेबी है। क्या तुम इसी घर में रहते हो? ओके, ये भी तो इसी घर में रहता है। तुम बेबी कहाँ रहती हो? ओके, ये बेबी तो इस वाले घर में रहती है। ओके, ये बेबी कहाँ रहती है? ये बेबी भी इसी वाले घर में रहती है। यहाँ तो 2 बेबीज और बची हुई है। ये बेबी तो इस वाले घर में रहती, एक बेबी तो यहाँ घूमने नहीं गई थी। ओके, एक यहाँ लास्ट बेबी बची हुई है जिसका तो ऑरेंज, जिसका तो येलो हेयर्स है। ओके, यहाँ सभी बेबीज अपने अपने घर बहुत सेफली पहुँच चुकी है। अब यहाँ तो बेबीज को डरने की कोई बात नहीं है। ओह नो, यहाँ तो एक्सीडेंट हो गया है। ओहो, एक यहाँ तो क्लाइंबर कार है और यहाँ तो एक येलो कलर का बस है। दोनों के आपस में एक्सीडेंट हो गया है। ओह नो, यहाँ तो बस डैमेज हो गया। ओह नो, ये क्या? ओहो, यहाँ तो एक और एक्सीडेंट हो गया है। ओहो, ये तो वाइट कलर का टूर बस है। ओहो, यहाँ तो एक और क्लाइंबर कार है, रेड कलर का क्लाइंबर कार। ओहो, दोनों में बहुत जोरदार टक्कर हुआ है। ओहो, यहाँ तो बस पूरा डैमेज भी हो गया है। ओह नो, ये देखिए, बस तो पूरा डैमेज हो गया है। ओहो, ये तो बहुत स्ट्रॉन्ग क्लाइंबर कार है। इसमें तो बहुत सारे व्हील्स हैं। क्या आप इसके व्हील्स काउंट कर सकते हैं? इसमें कितने व्हील्स हैं? ओहो, इसमें तो 6 व्हील्स हैं। नहीं, इसमें तो 8 व्हील्स हैं। ओहो, इसमें तो बहुत सारे व्हील्स हैं। ये तो डांसिंग कार भी है। ओके, आइए हम लोग इस वाले कार को जल्दी से हटाते हैं। ओह, ये तो एक और क्लाइंबर कार है। ओके, ये भी डांसिंग कार है। ओह नो, एक तो ये तो टूर बस था, ये भी बहुत डैमेज हो चुका है यहाँ तो। ओह नो, ये देखिए, ये वाला भी रेड कार तो क्लाइंबर कार है, ये भी डांसिंग कार है। ओके, अब तो लेकिन हमें जल्दी जल्दी से ये बस को मैकेनिक के पास ले जाके ठीक करवाना पड़ेगा। ओके, अब हम लोग जल्दी से एक यहाँ ट्रक को बुला लेते हैं मैजिक से। 1 2 3 बूम। ओके, यहाँ तो मैजिक से ट्रक आ चुका है। इस वाले ट्रक में हम लोग को जल्दी जल्दी से दोनों बस को लोड करना होगा। ओके, और इसे जल्दी से लोड करके हमें मैकेनिक के पास लेके जाना होगा। ओके, यहाँ देखिए, यहाँ हम लोग एक बस को लोड कर दिए हैं। यहाँ दूसरा येलो कलर का बस तो बचा हुआ है। ओके, यहाँ येलो कलर का बस को भी लोड कर दिए हैं। ओके, अब ये ट्रक बहुत जल्दी जल्दी से मैकेनिक के पास इसे लेके जाएगा। ओके,
और हमें हमें कभी भी बहुत तेज़ ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए, नहीं तो हमारा एक्सीडेंट हो सकता है, जैसे अभी बस और क्लाइंबर कार का हुआ था। ओ वाह, ये क्या! ओह, यहाँ तो बहुत सारा सुंदर सुंदर घर है बेबी का। ओके। ओह, ये कौन आ गया? ओह नो, ये तो हॉर्स को धक्का मार दिया है। ओह, ये कौन है? ये तो हल्क आया है अपनी बाइक से। ओह नो, हल्क तो अपनी बाइक से आया, लेकिन ये तो छोटे वाले हॉर्स को धक्का भी मार दिया है। ओह नो, हल्क तुम इतने स्पीड में क्यों आ रहे थे? ओहो, कि तुम्हें हॉर्स तो दिखा भी नहीं। ओह नो, इसे हॉर्स तो दिखा ही नहीं, लेकिन हॉर्स को तो चोट नहीं लगा है, कोई बात नहीं। लेकिन तुम आगे से ध्यान रखना इस चीज़ का। ओके। लेकिन ओह वाह, ये क्या! ओ नहीं तो बेबी को, ओह नो, ये तो बेबी को भी धक्का मार देता, लेकिन बच गया है। ओह, यहाँ तो एक और बुलेट से कोई आ चुका है। ये तो थॉर है। ओह, यहाँ तो थॉर भी अपना बुलेट से आया है, यहाँ हल्क भी अपना बुलेट से आया है। कहीं थॉर अपना हैमर खोजने तो नहीं आया यहाँ? ओह नो, लगता है कि थॉर अपना हैमर खोज रहा है, लेकिन हल्क तो काफ़ी गुस्से में है यहाँ। ओके, हल्क तो बहुत ही गुस्से में आया है। ये देखिए, ये ग्रीन कलर, ये तो ग्रीन कलर इंडिकेट कर रहा है कि हल्क तो यहाँ बहुत गुस्से में है। ओके, ये किधर जा रहा है? ओह नो, ये तो थॉर को मार रहा है। नहीं, तुम लोग तो आपस में फ्रेंड्स हो। ओह, तुम लोग को तो खुद में फाइट नहीं करना चाहिए। ओह नो, हल्क तो थॉर, ओह नो, ये देखिए, यहाँ हल्क तो गिर चुका है, क्योंकि ये तो आपस में फाइट कर रहा था। ओके, यहाँ तो आपस में फाइट नहीं करना चाहिए, उसके लिए थॉर यहाँ गुस्से में हल्क को गिरा दिया है। ओके, यहाँ तो लेकिन बेबीज को बहुत भूख लगा होगा। ओके, बेबी के लिए जल्दी से खाना मैजिक से बुला लेते हैं। ये देखिए, एक यहाँ फूड ट्रक आ चुका है। इसमें तो खाने का बहुत सारा सामान है। इसमें तो ओरियो बिस्किट है, चॉकलेट है, इसमें तो टॉयज भी है। ओह वाह, यहाँ तो एक और फूड ट्रक आ चुका है। ओह, इसमें तो लॉलीपॉप भी है। वाह, ये तो बेबी का फेवरेट चॉकलेट है। ओके, इसमें तो चिप्स भी दिख रहा है हमें। ओह, यहाँ तो टॉयज भी है बच्चों का खेलने का, बहुत सुंदर सुंदर टॉयज है यहाँ। वाह, ये देखिए, ये तो एक जिराफ है, ये तो जिराफ वाला टॉय है। ये लो बेबी, तुम जिराफ वाले टॉय से खेलना। ओह, यहाँ तो एक और टॉय है, इसमें तो डिफरेंट कलर्स के फ्रूट्स बने हुए हैं। इससे तो बेबी कलर नेम भी सीख सकता है। कलर नेम, ये लो बेबी, तुम इससे कलर नेम सीख सकते हो। ये देखिए, यहाँ तो एक और टॉय है, ये तो छोटे बेबी का टॉय है। ये लो छोटे वाले बेबी, यहाँ तुम्हारे टॉय आया है। ओके। ओ वाह, यहाँ तो एक और टॉय है, ग्रीन कलर का टॉय। ये टॉय हम लोग इस वाले बेबी को दे देते हैं, बहुत ही बढ़िया। यहाँ तो ओरियो बिस्किट भी है। ओरियो बिस्किट तो बेबी का फेवरेट बिस्किट है। ये लो बेबीज, तुम्हारा फेवरेट बिस्किट यहाँ आ चुका है, ओरियो बिस्किट। एक और ओरियो बिस्किट बचा हुआ है यहाँ। ओके, ये हम लोग इस वाले बेबीज को देते हैं। ये लो बेबीज, तुम्हारे लिए एक और ओरियो बिस्किट आ चुका है यहाँ, बहुत ही बढ़िया। ये तो लॉलीपॉप भी है। ये लो बेबी, तुम्हारे लिए लॉलीपॉप भी आया यहाँ, ये तो तुम्हें बहुत ही पसंद है। ये तो मिल्की बार है। ओके, ये तो छोटे वाले बेबी के लिए है। यहाँ तो एक और चॉकलेट बचा हुआ है। ओके, ये हम लोग इन्हें दे देते हैं, इस वाले बेबी को दे देते हैं। ये तो अंकल जिसका बहुत बड़ा पैकेट है। ओके बेबीज, तुम लोग इसमें से शेयरिंग कर लेना, क्योंकि शेयरिंग इज केयरिंग। ओके, ये देखिए, पूरे फूड ट्रक में तो बस चॉकलेट ही चॉकलेट बचा है। ओके, पूरा फूड ट्रक का चॉकलेट्स बेबी को दे देते हैं। अब तो यहाँ बेबीज़ के पास खाने को बहुत कुछ हो चुका है। बेबीज़ के पास तो यहाँ टॉयज भी हो चुका है। ओके बेबी, तुम लोग यहाँ अपना खाना जल्दी जल्दी से कंप्लीट कर लो, उसके बाद तुम लोग टॉयज से यहाँ खेल भी सकते हो, मस्ती भी कर सकते हो। ओके, और तुम लोग अपना सभी फूड्स को शेयरिंग करके खाना, क्योंकि शेयरिंग इज़ केयरिंग। ओके, ये देखिए, यहाँ आगे हम लोग को क्या क्या चॉकलेट लाना है, बेबी से पूछ लेते हैं। बेबी को कुछ और चाहिए क्या खाने के लिए? ओह नो, ये क्या! ओह नो, यहाँ तो एक बहुत ही बड़ा मॉन्स्टर डायनासोर आ चुका है। ओह नो, ये तो काफ़ी खूंखार डायनासोर। इसके दांत देखिए, इसके दांत कितनी नुकीली है। ये तो सभी चॉकलेट्स को इधर उधर फेंक रहा है। ओह नो, ये तो अंकल चिप्स को भी फेंक रहा है। ओह नो, ये तो सभी चॉकलेट्स को डिस्ट्रॉय कर रहा है। ये तो सभी बिस्किट्स भी फेंक रहा है इधर उधर। ओह नो, ये तो बेबीज़ का सभी खाना डिस्ट्रॉय कर दिया है।
ओ नो, बेबी का टॉयज भी ये तोड़ दिया है। ओ नो, हमें तो जल्दी से डायनासोर को भगाना पड़ेगा। हमें तो किसी सुपर हीरो की मदद चाहिए होगी यहाँ। ओके सुपरमैन, कहाँ हो तुम? ओ वाह, ये क्या? ये तो कैप्टन अमेरिका आ चुका है अपने बड़ी वाली बंदूक लेके। ये तो गोली मार रहा है, गोली मारो गोली मारो गोली मारो। ओके, कैप्टन अमेरिका तो यहाँ गोली मार रहा है बड़े वाले डायनासोर को, लेकिन अभी तक इसे तो ये गिरा नहीं पाया है। क्या इसे गोली मार पाएगा कि नहीं मार पाएगा? ओह वाओ, यस, ये तो फाइनली बड़े डायनासोर को गोली मार दिया है। बहुत ही बढ़िया। ओके, अब तो सभी बेबीज की जान सेफ है। ये देखिए, ये पूरा बर्फ में देख रहा है। यहाँ तो बहुत बर्फबारी हुई है कल रात में। ये पूरा बर्फ में सर्च कर रहा है कहीं कोई और डायनासोर तो छुप के नहीं बैठा हुआ है यहाँ। नहीं, यहाँ तो कोई और छुप के नहीं बैठा हुआ है। ओके, थैंक यू कैप्टन अमेरिका, तुमने तो बेबी की जान बचा ली। तुम्हारा तो बंदूक भी बहुत भी स्ट्रांग है, तुम भी यहाँ बहुत स्ट्रांग हो। ओके, तुमने तो बेबीज की जान बचा ली। अब बेबीज यहाँ अपना खाना अच्छे से कंप्लीट कर पाएंगे। ओके बेबी, अपना खाना तुम लोग कंप्लीट कर लो। ओके, बाय बाय।